हम लोग ने 3060 का एक बिल्ड किया, तो हमारे सब्सक्राइबर के थ्रू ये बिल्ड था, तो क्या क्या कंपोनेंट्स हम लोग ने यूज किए सर इसमें? प्रोडक्ट वाइज अगर आप देखेंगे, प्रोसेसर यूज किया है i7 10 जनरेशन 10700F है। मदरबोर्ड जैसे आप देखेंगे तो मदरबोर्ड इसमें हमने MSI का यूज करा हुआ है, दैट इज B460 M Pro VDH। डिसेंट बोर्ड है, लाइक गेमिंग सेटअप था, खाली गेमिंग ही करना है क्लाइंट को, वैसा है। फिर इसमें आप जो मेन प्रोडक्ट देखेंगे आपका ग्राफिक कार्ड। सो ग्राफिक कार्ड जो हमने यूज करा है, दिस इज RTX 3060 12GB गैलेक्स। इसमें रैम जो यूज हुई है वो बेसिकली 8GB की 2 रैम स्टिक्स है, 8GB 3200 मेगाहर्ट्ज की, और पावर सप्लाई हमने लिया हुआ है कूलर मास्टर का 750 वॉट्स 80+ ब्रॉन्ज। इसमें जैसे कि आप और दो कंपोनेंट लगे हुए, जैसे कि आपका हार्ड ड्राइव है, दैट इज 1 TB WD, एंड SSD एक माइनस पॉइंट जैसा कि 2.5 SATA SSD यूज हुआ है अभी के लिए, बिकॉज कस्टमर का बहुत बजट कॉम्प्रेस था और उसमें हमको 3060 बैठाना था। कस्टमर का यही था कि i7 चाहिए और 3060 मेन चाहिए। उनको रेकमेंड भी हमने किया था, जैसे कि i7 10th लेने से अच्छा आप i5 11 Gen ले लो, बट B560 बोर्ड के साथ जाओ, जिसमें आपको Gen 4 का टेक्नोलॉजी मिलेगा ग्राफिक कार्ड के लिए। क्योंकि RTX सीरीज 3060 जो 3000 सीरीज है, उसका एक मेन बेनिफिट आप देखेंगे, अगर ये ग्राफिक कार्ड Gen 4 पोर्ट पे अगर यूज किया जाए तो ही आपका इसका एक्चुअल परफॉर्मेंस मिलता है। बट ठीक है, कस्टमर्स एंड यूजर्स है, उनको समझाए ज्यादा तो भी उनको फिर लगता है कि नहीं कुछ अलग चल रहा है, उस हिसाब से फिर हम लोग ऐसे बना के दे दिए। ओके सर, तो ये टोटल बिल्ड हम लोग को कितने तक पड़ता है, क्योंकि हमने मॉनिटर के साथ ये पूरा बिल्ड हुआ है? तो टोटल ये मशीन जो आपका गया है, इसमें वापस मैं आपको ये प्रोडक्ट वापस एक बार बता देता हूँ। i7 10 Gen यूज हुआ है, MSI B460 है, 8x2 की रैम्स है, 240 SSD, 1 TB हार्ड डिस्क, एंड ई स्पोर्ट्स का कैबिनेट है, गेमिंग चीसी लाइक कोई भी कंसिडर करेंगे तो भी 750 वॉट कूलर मास्टर, 3060 12GB गैलेक्स हुआ है, कॉर्सर का K55 कीबोर्ड दिया हुआ है, और Asus का 165 हर्ट्ज का मॉनिटर है, जिसका मॉडल है VG258QR। सो बेसिकली दिस इज 165 0.5 ms। तो ये टोटल सेटअप जो उनका कस्टमर का गया, दैट इज 1,28,500 ऑल इंक्लूसिव टैक्सेस अलॉन्ग विद द डिलीवरी टू द कस्टमर्स डोरस्टेप डायरेक्ट। ओके सर, तो अगर गाइस आपको बिल्ड करना रहेगा कर्मा IT से, तो मैंने प्रतीक सर का जो नंबर है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जरूर कांटेक्ट कीजिए। और प्रतीक सर, अभी कैसा है, रिसेंटली लॉकडाउन चालू है मुंबई में, तो लॉकडाउन चालू रहने के बाद भी आप पूरा बिल्ड करके डिलीवरी कर सकते हो कस्टमर के पास? देखिए कैसा है, आई डोंट नो अबाउट द मार्केट, बट मेरा जो स्ट्रीम है या जितना मेरा रेफरेंसेस है, तो मैं यही करता हूँ कि आई ट्राई टू गेट अप ऑल द प्रोडक्ट्स एक साथ में लाके, जैसे रेगुलर बेसिस पे काम है, ये नेक्स्ट डे या नेक्स्ट टू नेक्स्ट डे 2 दिन के अंदर शिपमेंट हम करते हैं। बिकॉज अभी प्रॉब्लम है काफी ज्यादा पुलिस का और कॉप्स का, बट हम जितना भी उसके प्रिकॉशंस और परमिशन लेके ही हम ज्यादा करके ट्राई कर रहे हैं। और ये पर्सनल डिलीवरीज हमारे खुद से हो रही है, नो थर्ड पार्टी इन्वॉल्व। हम खुद हमारे जैसे कि खुद की गाड़ी जाएगी और वहां पे कस्टमर को डिलीवर करके जाएगी। ओके, तो थैंक यू सो मच सर, आपने इतना अच्छा जो मेनली PC बिल्ड किया है। और गाइस, अगर आपको कांटेक्ट करना रहेगा तो प्रतीक सर का नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, फील फ्री टू कांटेक्ट हिम। और ये था पूरा 1,30,000 राइट? यस, 128,500। ओके, 128,500 का पूरा बिल्ड था। और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड ऑल योर विशेस कम टू बेस्ट, बाय बाय।